मनीष आजाद की कविता। वो कल कल बहती नदी थी, निश्चल प्रेम से भरी, उन्मुक्त। प्रेम में उसने अपनी मुक्ति देखी और छक कर प्रेम किया, लेकिन प्रेम में वो ठहर गई। या यूं कहें कि प्रेम बांध बनकर उसके सामने खड़ा हो गया। शुरू में तो उसे अच्छा लगा, थोड़ा रुक कर जीते हैं, थोड़ा ठहर कर जीते हैं, लेकिन जल्द ही पानी सड़ने लगा, नदी बेचैन होने लगी, उमड़ने घुमड़ने लगी, बांध पर अपना सर पटकने लगी। आखिर बहना ही तो उसकी प्रकृति थी। लेकिन बांध तो बांध था, भले ही नदी का प्रेम था। नदी ने रास्ता बदला। उसने अब प्रेम में नहीं, ममता में अपनी मुक्ति देखी, और फिर वो कल कल छल छल बहने लगी। उसे लगा वो मुक्त हो गई। लेकिन कुछ समय बाद बच्चा बड़ा हो गया, माँ के सामने बांध बनकर खड़ा हो गया। नदी का पानी फिर सड़ने लगा, नदी फिर उमड़ने घुमड़ने लगी, बांध पर अपना सर पटकने लगी। लेकिन बांध तो बांध था, भले ही नदी का ममत्व था। नदी मायूस हो गई, नदी उदास हो गई, नदी सिकुड़ गई, नदी कैद हो गई। क्या वो कैद से छूटेगी? क्या नदी बांध तोड़ेगी? लेकिन अब कल कल छल छल बहने से बांध नहीं टूटेगा। अब तो सैलाब ही बांध को तोड़ेगा। तो क्या नदी सैलाब बनेगी? लेकिन सच तो यह है कि सैलाब बनने के लिए नदी में पानी बहुत कम है। दोनों बांधों ने नदी का काफी पानी सोख लिया है। लेकिन नदी की सैलाब बनने की इच्छा बहुत प्रबल है। बांध पर वो अब भी पछाड़ खा रही है। सैलाब बनने की अपनी इच्छा बादलों को बता रही है। बादलों ने उसकी इच्छा सुनी, और एक रोज गहरी काली रात घनघोर बारिश हुई। ऐलान हुआ कि नदी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। नदी के जबरदस्त थपेड़े बांध की चूलें हिला रहे थे, और वो समय भी आ गया। नदी सैलाब बन गई। बांध को तो टूटना ही था, वो टूट गया। नदी मुक्त हो गई। कुछ के लिए ये भयावह दृश्य है, तो कुछ के लिए अब तक का सबसे सुंदर दृश्य। नदी अब फिर कल कल छल छल बहने लगी है, सुंदर लय में गाने लगी है। मुक्ति प्रेम में नहीं,
बल्कि मुक्ति में ही प्रेम है। धन्यवाद।